नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप दोस्तों को भी पता होगा मार्च का महीना आ चुका है और मार्च के महीने में होली का त्यौहार आता है। और होली के त्यौहार पे अगर आप अपने बकरे को बेचकर अच्छा खासा प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, यानी कि आप अपने बकरे को उचित मूल्य पर बेचना चाहते हैं, तो आज का यह वीडियो आप दोस्तों को पूरा देखना चाहिए, क्योंकि आज की वीडियो में हम आप दोस्तों को एक ऐसी ट्रिक बताने वाले हैं जिस ट्रिक से आप अपने बकरे को उचित मूल्य पर बेच सकते हैं। इस वीडियो को बनाने का हमारा मेन मकसद यही है कि बहुत से ऐसे बकरी पालक हैं जो बकरी पालन करते हैं और बकरी पालन में सालों साल मेहनत करते हैं और एक बकरे को तैयार करते हैं। बकरा जब तैयार होता है तो जानकारी के अभाव में बकरे को उचित मूल्य पर नहीं बेच पाते हैं और उस बकरे को औने पौने भाव में बेच देते हैं। बकरी पालन करने वाले व्यक्ति को उस बकरे से जितना प्रॉफिट यानी जितना फायदा मिलना चाहिए उतना उचित मूल्य उनको नहीं मिल पाता है। अगर आप भी होली के त्योहार में अपने बकरे को बेचना चाहते हैं और उचित मूल्य पे बेचना चाहते हैं तो इस वीडियो को अगर आप पूरा देख लेते हैं तो मैं आप दोस्तों को विश्वास दिलाता हूं जो आपका बकरा है बिल्कुल उचित मूल्य पर ही बिकेगा। आगे वीडियो में जो मैं तरीका आप दोस्तों को बताने वाला हूं उस तरीके से अगर आप अपने बकरे को बेचते हैं तो निश्चित रूप से जो आपका बकरा है उचित मूल्य पर बिकेगा और आपको बकरे से अधिक प्रॉफिट भी होगा। जैसा कि आप दोस्तों को भी पता होगा, जब व्यापारी आपके बकरे को गाँव में खरीदने आते हैं तो बकरे का कीमत अंदाज से लगाते हैं, लेकिन वैसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि वह जब बेचते हैं तो बकरे को अंदाज से नहीं वजन से बेचते हैं। यहीं पर बकरी पालक फेल हो जाते हैं। उनको पता ही नहीं होता है कि हमारा बकरा कितना केजी का है। वह सिर्फ अंदाज लगाते हैं कि वह बकरा इतना केजी का होगा, 10 केजी का होगा या 15 केजी का होगा या 20 या 25 का होगा। और जो व्यापारी बकरे को खरीदने आते हैं वो भी सिर्फ अंदाज ही लगाते हैं और अंदाज पर ही आपके बकरे का कीमत तय करते हैं। वह व्यापारी जानबूझकर आपके बकरे का कीमत कम लगाते हैं, क्योंकि कम कीमत में वह बकरा खरीदेंगे तो उनको बकरे से अधिक फायदा हो। जो बकरी पालन करने वाले व्यक्ति होते हैं वह यह समझ ही नहीं पाते हैं कि उनके बकरे का उचित मूल्य उचित कीमत क्या होना चाहिए। या तो वह उस बकरे का कीमत अधिक मांगते हैं जिसके कारण उनका बकरा होली के त्योहार में भी नहीं बिक पाता है, या फिर बहुत कम कीमत मांगते हैं जिससे बकरी पालक को घाटा होता है, यानी कि उस बकरे मालिक को उस बकरे का सही कीमत नहीं मिल पाता है। लेकिन जो तरीका मैं आप दोस्तों को अब बताने वाला हूं, अगर इस तरीके से आप अपने बकरे को बेचते हैं तो आपका बकरा बहुत आसानी से बिक भी जाएगा और उस बकरे का उचित मूल्य भी आपको मिलेगा। जब आपको लगे कि इस बकरे को हमको बेच देना है तो आपको सबसे पहले उस बकरे को वजन करना है, यानी कि आपको यह पता कर लेना है कि आपका यह बकरा कितना केजी का है, 20 केजी का है या 25 केजी का है या फिर 30 केजी का है। जब आप अपने बकरे का वजन कर लेंगे तो आपको पहले से पता हो जाएगा कि आपका बकरा कितने केजी का है और इसका कीमत कितना होना चाहिए, यानी कि इस बकरे का कीमत निर्धारित करने में आपको काफी मदद मिलने वाला है। उसके बाद चिक को या व्यापारी को बुलाकर अपने बकरे का कीमत लगवाएं। यह बात आपको उस व्यापारी से नहीं बताना है कि आप अपने बकरे का वजन पहले से कर चुके हैं। उस व्यापारी को लगना चाहिए कि आप अपना बकरा सिर्फ अंदाज पर ही उसे बेच रहे हैं। अगर उस व्यापारी को पता चल जाएगा कि आप अपने बकरे का वजन कर उसको बेच रहे हैं तो वह व्यापारी आपके बकरे को नहीं खरीदेगा, क्योंकि उसको पता हो जाएगा कि इस बकरे में उसको अधिक प्रॉफिट नहीं होने वाला है। इसीलिए उस व्यापारी को आपको बिल्कुल भी नहीं बताना है कि आपका बकरा कितने केजी का है। फिर वह व्यापारी आपके बकरे को अंदाज पर खरीदेगा और अंदाज पर ही आपको अच्छा पैसा देकर जाएगा, क्योंकि आपको पहले से पता होगा कि हमारा बकरा इतने का है, इतने से हम कम नहीं बेचेंगे। फिर वह व्यापारी आपके बकरे का उचित मूल्य देकर आपका बकरा खरीद कर लेकर चला जाएगा। अब चलिए हम आप दोस्तों को बताते हैं, आप अपने खरे बकरे को बेचना चाहते हैं तो उस बकरे का कीमत पर केजी कितना होना चाहिए। आप दोस्तों की जानकारी के लिए मैं बता दूं, मैं छपरा जिला सरान बिहार से हूं और विलेज एरिया से हूं, यानी कि गांव के एरिया से हूं। गांव के एरिया में बकरे का मीट का जो कीमत है 600 रुपये पर केजी अभी है। शहर में बकरे के मीट का कीमत 1000 के आसपास भी हो सकता है। आप चाहे किसी भी स्टेट से या किसी भी राज्य से हो, आपको यह देख लेना है कि आपके मार्केट में बकरे का मीट का कीमत क्या है। मैं एग्जाम्पल के तौर पे आप दोस्तों को बता रहा हूँ, अगर 600 रुपये पर केजी बकरे का मीट का कीमत है तो खरा बकरा आपको 300 या 350 रुपये पर केजी बेच देना है। लेकिन इस बात का आपको ध्यान देना है, जो व्यापारी होते हैं वह आपके बकरे को
300 या 350 रुपए पर केजी खरीदना नहीं चाहेंगे। वह व्यापारी आपके बकरे को 250 रुपए पर केजी ही खरीदना चाहेंगे। वह चाहेंगे कि आपके बकरे को 250 रुपए पर केजी में ही खरीद लें। लेकिन आपको इस बात का ध्यान देना है, जब तक वह व्यापारी आपके बकरे का कीमत 300 पर केजी या 350 रुपए पर केजी नहीं देता है, तब तक आपको उसको अपना बकरा नहीं बेचना है। एक और बात का आपको ध्यान देना है, जो बकरा आपका देखने में स्वस्थ, ताजा, मोटा, तंदुरुस्त है और देखने में चिकना है यानी साफ सुथरा है, उसको आपको 350 रुपए पर केजी ही बेचना है। जो बकरा आपका थोड़ा देखने में कमजोर है या साफ सुथरा नहीं है, उस बकरे को आप 300 रुपए पर केजी बेच सकते हैं। यह जो भाव मैं आप दोस्तों को बकरे को बेचने का बता रहा हूँ, यह देसी बकरे का भाव है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आप दोस्तों को बताना चाहूंगा, जो बकरा आपका 10 केजी का है, उस बकरे को आप चाहें तो 3500, 3200, 3300 या 3000 के आसपास बेच सकते हैं। यह बकरे का उचित मूल्य है। लेकिन जो व्यापारी होते हैं वह आपके बकरे को 3000 या 3200 या 3500 में खरीदना नहीं चाहेंगे। वह व्यापारी आपके बकरे को मात्र 2000 या 2500 के आसपास ही खरीदना चाहेंगे। लेकिन आपको अरे रहना है, जब तक आपके बकरे का उचित मूल्य आपको नहीं मिल जाता, तब तक उस व्यापारी को आपको अपना बकरा नहीं देना है। वह व्यापारी इस बात को समझ जाएगा कि यहाँ दाल गलने वाला नहीं है, यहाँ इस बकरे को हमें उचित मूल्य देना ही पड़ेगा। फिर आपके बकरे का वह व्यापारी उचित मूल्य देकर खरीद कर लेकर चला जाए। अब चलिए हम आप दोस्तों को बताते हैं, वह व्यापारी अगर 10 केजी के बकरे को 350 रुपए के भाव से यानी 3500 रुपए में खरीद कर लेकर चला जाता है, तो उस व्यापारी को उस बकरे में कितना का बचत होता है। वह व्यापारी अगर आपके बकरे को मीट पर्पस के लिए खरीद कर लेकर जाता है, तो उस बकरे में अगर बकरा स्वस्थ है तो 7 केजी या 7.25 केजी मांस निकलता है। 7 केजी मांस का 600 रुपए पर केजी से भाव जोड़े तो 4200 रुपए का वह बकरा होता है। अगर वह व्यापारी उस बकरे को 300 रुपए पर केजी से ले जाता है यानी 3000 में ले जाता है, तो 1000 या 1200 रुपए का उसको प्रॉफिट उस बकरे में होता है। अगर वह व्यापारी खराब बकरा 350 रुपए पर केजी खरीद कर ले जाता है यानी कि 3500 में ले जाता है, तो उसको 500 या 700 रुपए का प्रॉफिट होता है। मैं अपने एरिया के हिसाब से यह भाव आप दोस्तों को बताया हूँ। आप दोस्तों को यह देख लेना है कि आपके एरिया में मांस का भाव क्या है यानी मीट का रेट क्या है, आपको उसी हिसाब से अपने बकरे को बेचना है। अगर आपके एरिया में मीट का भाव 1000 रुपए पर केजी है, तो आपको अपने खरे बकरे को 500 या 550 रुपए पर केजी बेचना है। यह खरे बकरे का उचित मूल्य होगा। मैं छपरा जिला सारण बिहार से हूँ। आप कहाँ से हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप दोस्तों को अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस प्रकार का यूजफुल इंटरेस्टिंग वीडियो हम हमेशा आप दोस्तों के लिए लेकर आते रहता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। धन्यवाद मित्रों।